21 तोपों की सलामी क्यों और कब दी जाती है? 21 तोपों की सलामी के बारे में आपने जरूर सुना होगा। रिपब्लिक डे के साथ ही ये सलामी किसी विशेष व्यक्ति को स्टेट ऑनर के तौर पर दी जाती है। इस पूरे प्रोसीजर को बहुत ज्यादा सम्मानजनक माना जाता है। आजादी के बाद रिपब्लिक डे पर भारत में 21 तोपों की सलामी देने की प्रथा शुरू हो गई थी। दरअसल 21 तोपों की सलामी में 21 तोपें नहीं बल्कि 7 तोपें यूज होती है, जो की हर एक तोप 3-3 गोले फायर करती है। 21 तोपों की सलामी में से हर तोप 2.25 सेकंड पे एक गोला दागती है, जो की लगातार 21 बार दागे जाते हैं, जिससे कि 52 सेकंड का राष्ट्रगान और 52 सेकंड तक तोपों की सलामी एक साथ कोइंसाइड हो सके। इस सलामी के वक्त सेरेमोनियल कार्ट्रिज यूज किए जाते हैं, यानी कि जो गोले यूज किए जाते हैं वो बस सेरेमनी के लिए होते हैं और वो बिल्कुल खाली होते हैं, जो किसी भी आवाज प्रोड्यूस करते हैं, कहीं भी किसी भी तरह का नुकसान नहीं करते।